सो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने फ्लिपकार्ट से एक सैमसंग का रेफ्रिजरेटर मंगाया है और इसकी डिलीवरी मुझे आज सुबह मिल गई है। तो अब मैं इसको अनबॉक्स करने वाला हूँ। इसकी कैपेसिटी 230 लीटर है और इसकी प्राइस ओनली 16,000 रुपीज़ है। तो अब मैं इसे अनबॉक्स करने वाला हूँ।